तो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो? आज देखो भाई, मैंने अपनी बाइक को वॉश किया है भाई। एकदम बाइक चमचमा रही है ना भाई। तो भाई कितने दिन के बाद भाई मैंने इसको वॉश किया है। एकदम मैंने सोचा इसको वॉश करके छोड़ दूँ भाई। अभी एकदम भाई मस्त लग रही है भाई, क्या बात है भाई। और आगे इस ब्लॉग को देखने के लिए भाई, तो फ्रेंड्स इस वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर लो भाई। आपको बहुत अच्छे भाई वीडियो देखने को मिलेंगे इस बाइक की, KTM बाइक की भाई। तो भाई चलो इसको भाई स्टार्ट करते हैं अभी।